الكريم وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم ومن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر آمين رب العالمين. ثم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وبشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجھے اردو میں تقریر کرنے کا موقع بہت کم ملتا ہے اس لیے درمیان میں کبھی انگریزی کے الفاظ اگر آ بھی جائیں تو آپ کو ہنسنے کی زیادہ ضرورت نہیں ہے اور اگر کسی کو زیادہ ہی ہنسی آ رہی ہو تو میں دوبارہ انگریزی میں بات کرنی شروع کر دوں گا تو اس کی آپ ذرا اپنے ہنسنے سے ذرا پرہیز کریں ان شاء اللہ. میں آپ سے اس بارے میں کچھ موضوع ہیں جن کے بارے میں آپ سے میں بات کرنا چاہ رہا ہوں. ان میں سے سب سے اہم موضوع جو ہے وہ ہماری اولاد کی شادی ہے, اپنے بچوں کی شادی کرانا, جو اس کمیونٹی کا سب سے بڑا مسئلہ ہے جہاں تک میرے تجربے کا تعلق ہے. جب بڑوں سے بات ہوتی ہے تو اس موضوع میں ہوتی ہے اور اس میں یعنی میں آپ کو اسلامی لیکچر دینے کے بجائے میں آپ کا تھوڑا سا تجربے کے بارے میں کچھ بات بتانا چاہتا ہوں آپ کو پہلے. اور وہ ایسے ہیں کہ کافی ساری مائیں میرے پاس آتی ہیں اپنے بچوں کی کہانیاں لے کے کہ بچہ 18 سال کا ہے 19 سال کا ہے اور باغی ہو گیا ہے, بات نہیں سنتا, اب رات کو دیر دیر تک باہر رہتا ہے, 2-2 بجے گھر کو آتا ہے, آگے سے جواب دیتا ہے, بدتمیزی کرنا شروع ہو گیا. بہت اچھا بچہ تھا, اس کو اسلامک اسکول لے کے گئے تھے, اس کو حفظ بھی کرایا تھا, اس کو ہم مسجد گزار لے کے جاتے تھے اور آپ کی ویڈیو بھی دکھائی تھی کتنی دفعہ تھی اس کو, اور اب پتہ نہیں اس کو کیا ہو گیا ہے. اور ایک ابھی کچھ عرصہ پہلے مجھے اسی طرح کی ایک کال آئی, میں اس کے بارے میں آئی تھنک اگر اس کال کی بارے میں بات کر لوں آپ سے تو آپ کو بات مسئلہ سمجھ میں آ جائے گا. ایک آنٹی نے مجھے کال کی, تقریباً رو رہی تھی وہاں پہ, بیٹا تم سے کچھ بات کرتی ہے. میں کہا جی فرمائیے. تو کہتی ہیں کہ میرا بچہ جو ہے وہ نماز نہیں پڑھتا. میں نے کہا کب سے نہیں پڑھ رہا؟ تو کہتی ہیں کہ تقریباً 3 سال ہو گئے نماز پڑھنی چھوڑ دی. میں نے کہا بچے کی کیا عمر ہے؟ کہتی ہیں 25 سال. میں نے کہا بچہ تو نہیں ہے, میں آپ کا بچہ ہے لیکن 25 سال کا تو آدمی ہوتا ہے, پھر بھی بتائیے کیا بات ہے. کہتی ہے کہ میں جب نماز کی بات کرتی ہوں تو وہ کہتا ہے کہ یہ دین اور یہ نماز اور آخرت اور یہ سب چیزیں جو ہیں یہ پرانے زمانے کی باتیں ہیں, میں کالج کی تعلیم حاصل کر چکا ہوں, یہ ہم نے سب سیکھا ہے کہ یہ سب انسان کی بنائی ہوئی گھڑی کی چیزیں ہیں, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. ماما مجھے آپ نماز کا لگا کر آپ کہتی ہیں تو میں کبھی کبھی پڑھ لیتا ہوں آپ کو خوش کرنے کے لیے, لیکن میں آپ کو پہلے سے ہی بتا رہا ہوں کہ میں دل سے نماز نہیں پڑھ رہا, صرف آپ کو خوش کرنے کے لیے پڑھ رہا ہوں, ٹھیک ہے نا. تو وہ بیچاری کو کہتی ہے اس کو جن چڑھ گیا ہے, اس کو کیا شیطان آ گیا, اس کو کسی کا سیب کا سایہ آ گیا ہے. تو میں اس کو مولوی صاحب کے پاس لے کے گئی, انہوں نے اس کو قرآن پڑھ کے پھونکا تو وہ اور ہنسنا شروع ہو گیا. یہ کیا میرا مسئلہ فلسفی ہے, مجھے دین سے کوئی وابستگی نہیں ہے, مجھے نہ اس میں سے انٹرسٹ ہوں نہ مجھے اس کی بات کی سمجھ آتی ہے, اور اب اسے مولوی صاحب کی صورتیں بھگوا رہی ہیں, کیا کرا رہی ہیں, وہ اور بھی زیادہ باغی ہو گیا ہے. اچھا وہ احترام کرتا ہے, بات سنتا ہے, آگے بیٹھتا ہے اور پھر ہم آگے پیر بھی دبا دیتا ہے اور کام کی کمائی کرتا ہے, اس میں سے کچھ پیسے بھی ماں باپ کو دے دیتا ہے, لیکن بس دین سے بالکل کچھ نہیں کرتا, کچھ تعلق نہیں دین سے. میں نے کہا اچھا کب سے لڑکی سے بات چیت کب سے ہو رہی ہے, کتنے عرصے سے تعلق ہے لڑکی کا؟ تو کہ آج ہی کہتی ہے کہ میں نے تو کسی لڑکی کا ذکر نہیں کیا. کہانی اور پھر آپ نے کچھ رات کو دیکھا کہ دیر دیر تک اٹھا ہوا ہے, فون پہ بات کر رہا ہے یا وہ ٹیکسٹ میسج بھیج رہا ہے, تو آپ نے کچھ پوچھنا شروع کی تو پتہ چلا لڑکی ہے, لیکن مسلمان ہے کہ نہیں مسلمان, کیسی ہے, جو بھی آپ نے ڈانٹ کر ڈٹا ہوگا سنائی ہوگی کچھ ٹھیک ٹھاک, لیکن پھر وہ اور وہ اس وقت رویا بھی ہوگا شرمندہ بھی ہوا ہوگا لیکن باز نہیں آیا. پھر اس کے بعد بات چیت اس کی اپنی اور چلتی رہی, پھر آخرکار وہ لے کے لڑکی کو پہنچ گیا گھر پہ,
यार माँ से कह दिया मैंने इससे शादी करनी है, मुसलमान नहीं है, वो हो जाएगी मुसलमान, बाद में हो जाएगी मुसलमान, लेकिन मैं उससे शादी करना चाहता हूँ, नहीं करूँगी शादी, पागल हो क्या? अरे बकुर कहूँ तुम्हारी बोटियाँ बनाकर तुम नहीं खिलाते हो? फिर आपने बकुर बताया आपने, उन्होंने फिर बोटियाँ बनानी शुरू की। अच्छा उसके बाद से अब इस घर में तूफान सा आ जाता है, जब लड़का ऐसी बात करता है तो घर में रोज रोज की लड़ाई होती है, और लोग किसी ना किसी तरह कहते हैं कि चलो इसको ना इतना डराओ और इसको इतना डांटो, इसको इतना शर्मिंदा करो कि शर्मिंदगी के मारे सीधा हो जाएगा। माँ बाप के दिमाग में होता है कि इसको इतनी जोर से डांट सुनाओ कि इसके ना रोटे खड़े हो जाए, उसके बाद भूल जाएगा ये टीचर के पास आना, सब मामला इसका खत्म हो जाएगा। ऐसा कभी होता नहीं है। अरबी में कहते हैं लैसा बिल्कुल मशहूरा, उर्दू का तर्जुमा होगा जब लड़का पागल हो जाए तो उसको सीधा करना नामुमकिन है, सीधा नहीं हो सकता। अच्छा वैसा ऐसी कहानी हुई तो उसने घर पे जो है वो इस बारे में बात करनी छोड़ दी, बाहर रहता ज्यादातर उसी के साथ, अब उस लड़की के साथ 5 साल से। आप मुझे बताएं 5 साल से किसी का भी किसी से ताल्लुक हो, छोटा मोटा ताल्लुक होता है कोई, इट्स अ रियल रिलेशनशिप, अब वो उसमें फंसा हुआ इस ताल्लुक में। वो कहता है कि मैं मुसलमान हो जाएगी, उसके अब्बा कहते हैं कि नहीं ये हमारे खानदान पर एक बहुत बड़ा धब्बा होगा, ये पता नहीं कहाँ से ढूंढ के ले आया है, ऐसे मुसलमान भी हो जाए तो ये कैसे मुसलमान है, हम लोगों को क्या शक्ल दिखाएंगे, हम बाहर किसके सामने ये कहेंगे कि ये ऐसी शादी हुई है इसकी, सब सोसाइटी के सामने, सब कम्युनिटी के सामने हमारी बेइज्जती करा दी इसने, हमारा खून काला करा दिया, और हमारे आपको वहाँ से भी बाहर से अफकोर्स आपकी जो एक्सटेंडेड फैमिली हो पाकिस्तान में या इंडिया में कहीं भी है उनको थोड़ी सी भी इस बात की हवा लग गई तो उन्होंने जो इसकी उसको फैलाना है आगे बात को, और जो तंजिया गुफ्तगू आप उनसे सुनने को मिलेगी आपको फोन पर, वो आपको बताया मुझे बताया। अच्छा हाँ अल्लाह करे आपका बेटा हमारा बेटा आपकी तरह ना निकल आए, यू नो ऐसी ऐसी बातें माँ को सुनने को मिलती हैं फिर ससुराल से, खासकर कि तुम्हारी खानदान भी क्या है। अच्छा हुआ ये कि वालिद साहब जो है उनको इतना गुस्सा कि उसने बाप ने बेटे से बात करनी सिरे से छोड़ दी, इसकी मजाल कैसे हुई, इसकी जरूरत कैसे हुई, इसकी गंदी हरकत करनी है, बात करनी छोड़ दी। अब बेटे के दिमाग में क्या होगा, ये तो माँ बाप की कहानी है ना, लेकिन बेटे के दिमाग में क्या हो रहा है, बेटे को पहली बात तो ये उसको दीन की तालीम थी नहीं। अगर आप कहते हैं कि नमाज पढ़ाना, रोजा सिखाना, कुरान याद करा देना ये दीन की तालीम है, तो आपको बहुत बड़ी गलतफहमी है, वो इस बारे में बात थोड़ी देर बाद होगी आपसे, ये दीन की तालीम नहीं है, ये दीन की दूसरे ये दूसरा लेवल है, पहला लेवल नहीं है। अच्छा अब जो है बेटे की तरफ से क्या मसला है, क्योंकि उन्होंने कॉल करके ये तो नहीं कहा था कि कोई लड़की है उससे शादी करना चाहते, ये बात तो उन्होंने नहीं की, उन्होंने उससे क्या कहा था, नमाज नहीं पढ़ता, दीन से ताल्लुक नहीं है उसका, कहता मैं मुसलमान नहीं हूँ, ऐसी बातें कर रहा है। मैंने कहा आंटी जिस दीन ने उसको, जिस दीन वो आपके इल्जाम लगाएगा या दीन पे इल्जाम लगाएगा, आप उससे कहेंगे हराम है हराम है हराम है, वो कहेगा जिस दीन की वजह से मेरी माँ मुझे डांटती है, मेरा बाप उससे नफरत करता है, जिससे मैं शादी करने जाता हूँ उससे मैं शादी नहीं कर सकता, जिस जो मुसीबत मेरी जिंदगी में आई है इस दीन की वजह से आई है, यार इस दीन को ही निकाल लिया, क्या जरूरत है इस दीन की, उसके दिमाग में तो यह बात चलती है, उसको दीन से असल में कोई झगड़ा नहीं है, उसका झगड़ा आपसे है, झगड़ा उसका आपसे है। और अगर वो 25 साल का है और 5 साल से उसके ताल्लुक चल रहा है, तो अगर आप उसको किसी ना किसी तरह इस लड़की से छुड़वा भी दें तो वो आपको कभी माफ नहीं करेगा, आपके साथ उसका ताल्लुक खत्म हो जाएगा। ठीक है आप जीत जाएंगे ये वाकई, आप जीत जाएंगे, ठीक है मुबारक हो आपको, आप शायद जबरदस्ती उसकी कहीं और शादी भी करा रहे हैं, ना तो वो खुद कभी खुश होगा ना उसकी होने वाली बीवी कभी खुश होगी, और वो खासकर आपसे भी दूर अलग अलग होकर रह जाएगा। बेटा मैं क्या करूँगा, आंटी कहती बेटा मैं करूँ क्या, अब मैं आपको मुश्किल जवाब देता हूँ। मैंने कहा आंटी आप कुछ ना करें, आप मेरी अंकल से बात करा लें। बेटा वो बड़ा गुस्सा करते हैं, बेटा वो उसका तो नाम ही ना अपने बेटे का, उनको गुस्सा आ जाता। मैंने कोई बात नहीं करती, हम मेरी बात कर देते, मेरी बात करा देते। तो किसी ना किसी तरह उन्होंने अपने हस्बैंड को कन्विंस किया, उन्होंने मुझे कॉल की, और जब हमारी बात हो रही थी मैंने कहा अगर आपको अपने बेटे से नफरत है, नहीं बेटा कैसी बात है, कोई नफरत नहीं, बस थोड़ा इख्तिलाफ है, कहीं ना हमारे यहाँ घर की बात खुल के करना थोड़ा मुश्किल होता है, तो कहते थोड़ा सा इख्तिलाफ है, और हमें क्या कुछ ड्रामा हुआ होगा घर में, लेकिन उनकी जबान में थोड़ा सा हो जाता है। मैंने कहा अगर देखें उसने जो करना है वो करना है, वो आदमी है, उसने अपने फैसले करने हैं, आप बड़े हैं करके,
और आपको ये फैसला करना है कि इस फैमिली को आपने इकट्ठा रखना है या अलग रखना है, क्योंकि अगर आप अपनी जिद पे लगे रहे कि ये मेरी मर्जी, मेरी रजा के साथ, मेरी मर्जी के साथ ही शादी हो ही नहीं सकती, ये ताल्लुक सवाल ही पैदा नहीं होता, मुसलमान हो या ना हो मुझे उससे कोई वास्ता नहीं है, ये हमारी मर्जी के बगैर हो रहा है, ये हमें देखनी चाहिए थी, हमें लड़की होनी चाहिए थी, हमारे बड़े अरमान थे कि बड़ी अच्छी शादी होती, लोग आते मुबारकें देते, हम ढूंढ ढूंढ के अच्छा रिश्ता ढूंढते इसके लिए, इतने हमारे ख्वाब थे कि ऐसा बन जाएगा, ऐसा बन जाएगा, वो सब उसने उन सब पे पानी फेर दिया, हमारी सारी खुशियां बर्बाद कर दी इस लड़के ने। मैंने कहा ठीक है, उसने बड़ा जुल्म किया, लेकिन आप बात सुने, अगर आप अभी नहीं माने ना तो वो तो ना सिर्फ आपके हाथ से गया, वो दीन भी छोड़ गया था, और अगर वो दीन छोड़ गया आपका गुस्सा तो एक दिन उतर जाएगा, अल्लाह ताला का गुस्सा नहीं उतरता, जब दीन छोड़ देना उस पर से अल्लाह ताला का गुस्सा नहीं उतरता, आपको क्या इतनी नफरत है अल्लाह से। और मैं आपको एक और बात भी बता दूं, ये कहानी ये पहली दफा मैंने सुना, मैं 100 दफा सुन चुका हूं, ये पहला केस नहीं है, ये तो हर रोज होता है, कितने घरों में होता है, और इसी तरह का 100% इस तरह का 90% इसी तरह का केस होता है। और जब होता है ना तो मैं आपको बताऊं, खासकर जिन लड़कों ने गैर मुस्लिम लड़की से शादी की है उसमें से एक से दो बातें निकलती है, या एक तरफ 50% ये मामला होता है कि दोनों गए काम से, और दूसरा 50% ये होता है कि लड़की ना सिर्फ मुसलमान नाम की होती है, उस बाद में जाके दीन को भी सीरियसली लेना शुरू कर देती है, वो दीन सीखना शुरू कर देती है, हिजाब लेना शुरू कर देती है, 5 वक्त की नमाज शुरू कर देती है, कुरान पढ़ना शुरू कर देती है, वो दीनदार हो जाती है, और लड़का तंग आ जाता है कि यार ये क्या मुसीबत है, मैंने जो यू नो फ्री शादी की थी और ये खुदा की मुझसे ज्यादा और मुसलमान हो गई है, हम इन लोगों को लड़की को सीधा कर देती आगे जाकर। अब मैं ये बात आपसे इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ये बात असल में ये झगड़े हमारे हमारी कम्युनिटी में सैकड़ों घर में शायद हजारों घर में घरों में हो गए ये बात, और ये बात आगे तक बात पहुंच चुकी है, क्योंकि अगर शुरू में किसी लड़के को लड़की पसंद थी, ये लेक्चर इस बात पे नहीं है कि पसंद करना हलाल है कि नहीं, डेटिंग करना हलाल है कि नहीं, ताल्लुकात यू नो शरीयत के बाहर है कि नहीं, इस बात पे लेक्चर नहीं, इस बात पे कोई शक ही नहीं है उसका, तो मुझे इस बात को आपको मुझे आपको समझाने की कोई जरूरत नहीं है, आपको पता है जितने बैठ जाते हैं हमारे दिन में, लेकिन मैं हकीकत की बात कर रहा हूँ, हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि ताल्लुकात है, हो ये रहा है कि आपस में बातचीत, और बातचीत से भी बहुत ज्यादा कुछ हो रहा है, आप अगर चाहें कि ना अपनी तरफ से यू प्रिटेंड अपनी तरफ से ना इस एक तरह से ख्याली दुनिया में रहें कि ये कुछ नहीं हो रहा, सवाल ही पैदा नहीं होता, हम अच्छे घराने के लोग हैं, हमारे बच्चे ऐसा कभी नहीं कर सकते, आखिर हमारे जो है वो उसके दादा बड़े आलिम थे और उसके बाप जो है वो हाफिज साहब हैं, और ये चीज़ें जो है ना यहाँ पे इन चीज़ों का कोई असर नहीं, इन चीज़ों का कोई असर नहीं। तो मैं इस एक्सट्रीम कहानी को लेके मैं आपसे बात करना शुरू चाहता हूँ, शुरू से बात शुरू करते हैं इंशाल्लाह। दीन की तालीम क्या चीज़ है, हमारी सोसाइटी में, पाकिस्तान में, इंडिया में, बांग्लादेश में, इन ममालिक में एक खास माहौल में आपकी अपनी शादी हुई थी, आप खासकर आप में से जो लोग इनके बच्चे बड़े हैं, इनके बच्चे 15, 16, 17, 18 साल के हैं, आपकी शादियाँ एक खास माहौल में हुई थी, जिनके बच्चे 20 साल के हैं, 25 साल के हैं, आप हमारे घराने इकट्ठे आते हैं, दो घरों की आपस में बातचीत होती है, बहुत फॉर्मल सी इन्वायरमेंट होती है, लड़का कभी लड़की को देखता है, कभी देखता भी नहीं है, पता नहीं कोई तस्वीर भी देखते हैं ब्लैक एंड वाइट में, तो पता नहीं शायद इन्होंने क्यों एक दफ़ा देख लिया बस, या चुपके से भी नज़र मार दी गई किसी के वली में जाकर इतना देख लिया और पसंद कर लिया, वहाँ को लगा दिया, इस तरह की बात होती है, पुराने ज़माने की बातें हैं ये, इस ज़माने की बात, ये ह्यूस्टन की बात नहीं है, डैलस की बात नहीं है। अब हमारे बच्चे जाते हैं कॉलेज, हाई स्कूल और कॉलेज, और हाई स्कूल और कॉलेज में जो मुस्लिम सीन है ना, जो मुसलमान कॉलेज में है वो सीन और वो माहौल आपका माहौल नहीं है, आपको उस माहौल के बारे में कुछ भी नहीं पता। 2 साल पहले मुझे एक कॉलेज ने इन्वाइट किया था रमजान के दौरान, मैं जाता नहीं हूँ, आदत मेरी आदत नहीं जाता रमजान में किसी प्रोग्राम में, मैं घर में जाता, लेकिन मुझे एक स्टूडेंट ग्रुप ने इन्वाइट किया था, मुसलमानों का इफ्तार था एक कॉलेज में, मैं आपको ये बताऊँ कहाँ था, तो मैं इफ्तार में गया, तकरीबन सारे पाकिस्तानी इंडियन थे कॉलेज स्टूडेंट्स, तो दो लड़का लड़की मेरे पास आ गया मुझे ग्रीट करने, अस्सलाम वालेकुम ब्रदर रहमान, हाउ आर यू, थैंक यू फॉर कमिंग टू आवर स्टार, माय नेम इज दिस एंड दिस, और ये इसका नाम मुसलमान लड़की का नाम, ये दिस इज माय गर्लफ्रेंड एंड शी इज द वाइस प्रेसिडेंट, वेलकम टू आवर स्टार। नाउ उनसे ये बात
उनकी जबान से अल्फाज निकले हैं ना उनकी उनकी लहजे में कोई शर्म ना, बिल्कुल हटकठा कोई कोई हिचकिचाहट नहीं, बिल्कुल से भी नहीं, जैसे कोई बात ही नहीं है। और यही अल्फाज अगर कोई और किसी आपके जमाने में कोई ऐसी बात कर रहे तो अब हमारी औलाद का माहौल बदल चुका है, जिन चीज़ों का वो सामना करते हैं, जिन चीज़ों से वो एक्सपोज हैं, उसका मुकाबला हम नहीं कर सकते। हम सिर्फ एक चीज़ कर सकते हैं, हम उन्हें तैयार करने की कोशिश कर सकते हैं, बस ये कर सकते हैं। और उसके बाद बाकी मामला अल्लाह ताला के हाथ में है। बाकी मैं अपनी औलाद की बात कर रहा हूँ, आपकी औलाद की बात कर रहा हूँ, सिर्फ आपके बच्चों की बात नहीं कर रहा। ऐसी बात नहीं है कि मेरी औलाद मेरे बच्चे जो हैं उनको मैं अरबी सिखा दूंगा, कुरान सिखा दूंगा, सीरत सिखा दूंगा और किसी तरह जो है वो किसी भी फितने में नहीं पढ़ेंगे, ऐसी बात नहीं है। मुझे भी हकीकत का एहसास है, उन्होंने भी कॉलेज जाना है, उन्होंने भी हाई स्कूल जाना है, उन्होंने भी चीज़ों का सामना करना है, राइट। लेकिन हम अब उनको इस हकीकत का सामना करने की तैयारी कैसे कराएं? पहली बात मैं आपके सामने ये रख दूँ कि शादी के बारे में हमारी औलाद को हमसे बात करने में डर लगता है। 18 साल का लड़का, 20 साल का लड़का, 22 साल का लड़का या लड़की कभी भी आदतन हमारी सोसाइटी, हमारी कम्युनिटी में शादी के बारे में बात दोस्तों से तो कर देगा, दोस्तों से तो आपस में कर, सहेलियों से आपस में कर देगी, माँ बाप से कभी नहीं करेगी। क्योंकि अगर बेटा 18-19 साल का लड़का अपने बाप से या माँ से कहे एक दिन मेरी शादी होगी, मेरी शादी का मौके समझ रहा हूँ, अच्छा बड़ी जल्दी है तुम्हें, हमारे बच्चों को शादी के बारे में, पसंद के बारे में अपने माँ बाप से बात करने से बहुत डर लगता है, बहुत डरते हैं। पहली बात अगर दिल में ख्याल आया कि ये पसंद है मुझे, इसके बारे में बात करनी चाहिए, पहला ख्याल ये आता है माँ मार देगी मुझे। एक लड़की की मुझे कॉल आई, रोता हुआ कॉल कर रहा था, मुझे 18-19 साल का था, अगर पाकिस्तानी है नहीं था, 19 नहीं था, 22 साल का था। बड़ी मुश्किल है मुझे। मैंने कहा उसका नाम क्या है? फिर कहता है आपको कैसे पता था? कि यार कमाल, जल्दी कोई ऐसा टाइम नहीं है मेरे पास, चलिए आगे चलाओ कहा चलो। कोई है जो मेरी हर क्लास में है कॉलेज में और मुझे बहुत पसंद है और मुझे पता चला कि उसकी मम्मी हो गई है और मैं बिल्कुल अब मैं तो जिंदा भी नहीं रहना चाहता, उसके बगैर नहीं रह सकता, पूरी कहानी रो रो के सुना रहा है, मैं सुन रहा हूँ, मैं चिप्स खा रहा हूँ उसकी कहानी। और जब उससे कहानी इतनी खत्म थी तो फिर मैंने उससे कहा यार तुमने उसके माँ बाप से बात की है? नहीं नहीं नहीं, तुमने अपनी माँ से बात की? नहीं शी, क्यों नहीं? माँ मुझे मार देगी यार, लड़का 22 साल का है, 22 साल का लड़का भी क्या था, मर्द है 22 साल का, और उसको अपनी माँ से शादी की बात करने में डर रहता है। यह आपके जमाने में ठीक था शायद, इस जमाने में ठीक नहीं है, ये इस जमाने में सही नहीं है। आप अगर आपके बच्चे आपसे शादी के बारे में बात नहीं करती तो करते तो आप अपने बच्चों से शादी के बारे में जल्द से जल्द बात करें। ये नहीं कि आपने 16-17 साल की उम्र में 19 साल की उम्र में उनकी उनका रिश्ता करा देना है, उनकी शादी करा देनी है, लेकिन उन्हें ये मालूम होने की ज़रूरत है कि आपको इस मामले में बात करने में कोई हिचकिचाहट नहीं है, आपको इसमें कोई हिचकिचाहट नहीं है। दूसरी बात मैं आपको बता दूँ इसके बारे में, इंशाल्लाह जब मैं तफसील क्लास के लिए आऊँगा यहाँ भी वापस स्टोरी में उसमें तफसील से ज़रा बात होगी, लेकिन अभी भी आपको बता दूँ मूसा अलैहिस्सलाम का जो रिश्ता है ना कुरान में वाहिद रिश्ता है जिसका जिक्र है कुरान में, और कुरान में किसी और रिश्ते का जिक्र नहीं है। एक लड़का और लड़की उनकी आपस में शादी यानी पहले उनकी आपस में मुलाकात हुई, ठीक है ना, वो एक दूसरे को नहीं जानते थे, वालदैन उसमें बिल्कुल इन्वॉल्व नहीं थे, और आगे बढ़ के उसी सूरत में सूरह कसस में आगे जाके दोनों की शादी भी हो गई बाप की बाकी रजा के साथ, मूसा अलैहिस्सलाम की उनके वालिद से बात हुई, रिश्ता तय हो गया, पूरे रिश्ते का जिक्र है कुरान में, ये वाहिद रिश्ता है जिसका कुरान में जिक्र है। और मुझे इस कहानी से खास लगाव है इसी मामले की वजह से, मैं आपको कुछ बातें बताता हूँ इस बारे में। पहली बात, मूसा अलैहिस्सलाम का ताल्लुक बनी इसराइल से है, उनकी होने वाली बीवी का ताल्लुक मदियन से है, मदियन अरब लोग हैं। अगर आपको नहीं मालूम तो अरबों को अपनों में शादी करने का बड़ा शौक है और बनी इसराइल को अपनों में रहने का बहुत शौक है,
और वाहिद शादी का जिक्र है कुरान में और वो शादी ऐसी है कि दोनों ने अपने कल्चर से बाहर जाकर शादी की। पहली बात, पहली बात। दूसरी बात, आई हैव 10 मिनट्स कहने पे इतना एतमाद है कि उन्होंने एक बेटी को भेजा हुआ जा अद इहदाहुमा तमशी अला इस्तिहया, कुरान की आयत है, उनमें से एक शर्मीली शर्माती हुई आई उनको बुलाने के लिए। इस बात से हम क्या सीखते हैं? हम सीखते ये हैं कि अगर आप ऐसी सोसाइटी में रह रहे हैं जहां अक्सरियत गैर मुसलमानों की है और आपकी बेटियां भी हैं और आपने अपनी बेटियों को बाहर भी भेजा है, तो फिर आपको अपनी बेटियों पर कुछ एतमाद तो करना ही पड़ेगा। और अगर आपकी बेटी का किसी के बारे में कोई राय है कि ये बंदा जो था ये शरीफ इंसान था, इसने हमें गलत नजर से नहीं देखा, उल्टी सीधी बात नहीं की, उसने सिर्फ हमारी मदद की और जाके दोबारा दरख्त के नीचे बैठ के दुआ करने लगा, उसकी कोई ना उसने कोई उल्टी सीधी हरकत करने की कोशिश बिल्कुल नहीं की, और वो हमें इसलिए पता है क्योंकि हम रोजाना काम पर बाहर जाते हैं, हमें पता है मर्द कैसे होते हैं, वो उस किस्म का मर्द नहीं था। ये सारी कहानी कहाँ से मिली? बेटी से मिली। बाप को और कोई खबर नहीं है, लेकिन बाप को अपनी बेटी पे इतना एतमाद है कि उसने बेटी को अकेला भेज दिया उसको बुलाने के लिए। हम अपनी बेटियों से कितनी बात करते हैं, कितने बाप अपनी बच्चियों से बात करते हैं,
कितने माँ बाप को अपने बच्चों की राय पे इत्मीनान है कि अगर आपकी बेटी कह रहे कि कोई कोई लड़का है शरीफ है दीनदार है प्रोफेशनल है होशियार है अच्छा काम करता है अच्छी फैमिली से है आप बेटी की बात सुनेंगे या पहले ही आपका खून खून जो है खोलना शुरू हो जाएगा अरे बात कैसे की शर्म नहीं है तुम्हें हमारे यहाँ तो बाप से बात करना हराम है हमारे यहाँ बाप से खासकर लड़की के बारे में बात करना सवाल ही पैदा नहीं होता और कुरान में जो एक रिश्ते का जिक्र है एक रिश्ते का जिक्र है अब ये हमारी सोसाइटी में मुमकिन नहीं था क्यों नहीं था क्योंकि हम मुसलमान सोसाइटी थे ये आयात कौन सी सोसाइटी की सोसाइटी के बारे में गैर मुस्लिम सोसाइटी के बारे में वहाँ हालात मुख्तलिफ थे अब ना बाप बाहर जा सकता है कि और लोगों के साथ जाके मिले और देखे कौन से लड़के अच्छे हैं कौन से बुरे हैं ना उसके बाहर इतने कोई ताल्लुकात है उसका अपना छोटा सा सर्कल है उसको बेचारे को कहाँ पता चलेगा कहाँ अपनी बच्ची की शादी कराए किस किस को देखे उन्होंने शादी की भी बात नहीं की उन्होंने बुलाया जो उनके वाले थे उन्होंने कहा उनको लेके आओ अच्छा हम लेके आए आगे भी समझने की कोशिश करें अब लेके आए बैठे मूसा अलैहि सलाम ने भी सारी कहानी सुना दी क्या कुछ हुआ था गलती से कत्ल हो गया था मैं वहाँ से भाग के निकला हूँ मुझे ढूंढ रहे हैं अगर मिल गया तो मार देंगे कत्ल कर देंगे अभी ना मेरे पास कोई रहने की जगह है ना कोई काम है ना पहनने को दूसरे कपड़े हैं जूते भी फट चुके हैं ना अगले तुम्हें अभी दोपहर का तो खा चुका हूँ आपका बहुत शुक्रिया रात के खाने का भी कुछ इंतजाम नहीं है ये हालात उन्होंने सुनाए बस सारे ही बस बस पूरी कहानी सुना दी अच्छा ये पूरी कहानी सुनाने के बाद बेटी ने बाप को बुलाया जब बुला के बेटी बड़े इंतजार से कहती या अबा इसका जिन हो अबा जान इनको आप काम के लिए रखें अबा जान डैडी अबा पापा इनको आप काम के लिए रखें इन्ना खैर अबा इसका जत कवीउल अमीन आप जो बेहतरीन काम के लिए रखेंगे वो ऐसे शख्स को रखेंगे जो कुवत यानी क्या कहते हैं स्ट्रॉन्ग कुवतमंद ताकतवर ताकतवर हो और अमीन हो अमानतदार हो ये दोनों अच्छा लड़की ने उसे आगे सलाम की तारीफ की उनकी कुवत का एतराब किया उनकी अमानतदारी का एतराब किया लड़की ने ये नहीं क्या बाबा जान से देखे जरा मेरी शादी तो करा दे ऐसे ऐसे रिश्ते लोहान बड़ी आती है देखी कितना इंप्रेसिव लड़का है ना उसके पास घर है ना जॉब है ना कपड़े हैं अगर वापस किया होता तो उसको सजाए मौत मिलती इससे अच्छा रिश्ता कहाँ है बेटी ने सिर्फ ये कहा कि उसको आप काम के लिए रखें उसको अपना मुलाजिम बना लें अच्छा आप ये बात समझने की कोशिश करें अगर मुलाजिम बना लेंगे तो कहाँ बनाएंगे कहाँ काम करेगा लड़का मूसा अलैहि सलाम कहाँ काम करेंगे घर में ही काम करेंगे ना घर और घर पे दो कमाली लड़कियां घर पे और एक मुलाजिम दूसरा यंग लड़का काम करेगा लड़की को अच्छी तरह पता है कि उसको यहाँ पर काम दे दिया तो लाजमी शादी तो करानी ही पड़ेगी लेकिन उसको कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी उसने सिर्फ इतनी बात की बहुत समझदार है उन्होंने बस इतनी बात की इसको आप इनको आप काम दे दें लेकिन बाप समझदार है बाप समझता है कि बेटी को शर्म आती है कहते हुए कि मेरी शादी करा दी उसको शर्म का एहसास होता है बाप से बात करेंगे तो उसने इससे आगे बात ही नहीं की कि इनको आप काम दे दें अच्छा बाप ये बात सुन के अगली आयत में बाप कमरे से निकले मूसा अलैहि सलाम के सामने आगे बैठे और कहा इन्नी उरीदु अन उनकिहा इहदबनतय हातैन मैं चाहता हूँ कि अपनी दो बेटियों में से एक की आपकी शादी उनसे करा दूँ यानी बाप को फौरन अपनी बेटी की बात समझ में आ गई बाप को तर्जुमा करने की जरूरत तर्जुमा समझाने की जरूरत नहीं पड़ी बाप को बहुत तेजी बहुत जल्दी एहसास हो गया कि बेटी की क्या एहसास आते हैं मैं आपसे ये बात कहना चाह रहा हूँ कि जब तक ये माहौल हमारे घरों में नहीं होगा तो हमारी फैमिली में शादी का प्रोसेस बढ़ता जाएगा हमारी बेटियों को अपने बाप से बात करने की ज़रूरत है हमारे बापों को अपनी बेटियों से बात करने की ज़रूरत है अगर लड़की आपकी कॉलेज जा रही है पर्दा करती है नींददार है एम एस ए जाती है खुतबा को लड़का लेता है खुतबा लेता है और आके अपने अपने बाप से कहती है आज माशाल्लाह खुतबा बड़ा अच्छा था अच्छा बेटी किस बात पर खुतबा तब कोई देखा Okay, 10 minutes. So you first you give me 5 minutes, then you give me 10 minutes, which means I'll take 15 minutes.
چاہیے کہ اگلے ہفتے آپ بھی آ جائیے, ذرا بیٹھ جانا, کلام اللہ سن لینا اور سمجھنے کی کوشش کریں. میں آپ سے یہی کہوں گی ابا جان دیکھیں ذرا مجھے خطیب خانہ ہوئے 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 آپ کو خود سمجھنے کی ضرورت ہے. اب دیکھیں اس سوسائٹی میں لڑکے لڑکیاں آپس میں حرام طریقے سے ملتے ہیں روزانہ, اور اس طرح کے ملنے کے موقع ہر کلاس میں ہر منٹ پہ آپ کا لڑکا آپ کی لڑکی جب گھر سے نکلتے ہیں جس سیکنڈ نکلتے ہیں, اگر صبح 8 بجے نکلتے ہیں اور رات کو 7 بجے واپس آتے ہیں, ہر منٹ موقع ہے غلط کام کرنے کا, ہر منٹ. اور اگر کوئی لڑکی آ کر آپ سے کہتی ہے کہ میں غلط کام نہیں کر رہی, میں کہہ رہی ہوں کہ شاید وہ اچھا لڑکا ہو میرے لیے, تو اس میں کوئی شرمندگی کی بات نہیں ہے. ہمارے کلچر میں کیا ہے, بات ہوگی تو لڑکی کی طرف سے ہوگی, لڑکی کی طرف سے تو ناممکن ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور جو ایک رشتے کا ذکر ہے قرآن میں, ایک رشتے کا ذکر ہے, اس میں بات کہاں سے شروع ہوئی, لڑکے سے کہ لڑکی سے؟ لڑکی سے بات شروع ہوئی. اللہ تعالیٰ ہمیں سکھا رہے ہیں کہ اس میں شرمندہ ہونے کی کوئی بات نہیں ہے, کوئی بےزتی کی بات نہیں ہے, آپ کی کوئی عزت کم نہیں ہوگی. لوگ کیا کہیں گے, لوگ کیا کہیں گے, یہ بات آپ پاکستان میں چھوڑ دیں, یہاں nobody cares. آپ اتنا بڑا اسٹیکر لگا لیں گھر پہ nobody cares, جبکہ آپ کے دماغ میں یہ بات ہے لوگ کیا کہیں گے, تمہاری آنٹی کیا کہیں گی, فلانی کیا کہیں گی, یہاں کوئی کچھ نہیں کہتا یار, کسی کوئی نہیں فکر, کوئی نہیں پوچھتا. آپ کے دماغ میں ہے یہ بات, آپ کہیں نہیں, حقیقت میں کہیں نہیں ہے. اور اس لیے پہلی بات لڑکی کو موقع دو اپنی رائے کو ایکسپریس کرنے کا, اپنی رائے کو آگے ظاہر کرنے کا, پہلے آپ موقع دو, غصہ مت کرو, یہ قرآن کی دلیل میں اس لیے دے رہا ہوں, یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے. اس کی یہ کہانیاں نہیں ہیں, یہ ہدایت ہے, یہ اسی لیے دی گئی ہے کیونکہ اس کی خاص موقع پر ضرورت پڑے گی. دوسری بات آپ کو میں اسی طرح سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں, ہمارے یہاں جب بات ہوتی ہے رشتے کی, کیا جب رشتے کی بات ہوتی ہے تو لڑکی کی بات اور لڑکی کی بات, بات دو آنٹیوں کی ہوتی ہے آپس میں, اچھا جی السلام علیکم, آپ کی بیٹی کے بارے میں بات کرنا چاہ رہے تھے, ان کو فلانے کے ٹی وی پہ دیکھا تھا, ہاں جی آ جائیے ہمارے گھر آ جائیے, اچھا آپ گھر پہ جاتے ہیں, اب دو آنٹیوں کی آپس میں بات ہوتی ہے, اور زیادہ تر رشتے کی بات اس میں مرد بہت کمر قسم دیتے ہیں, آپ کے جو میاں ہیں وہ تو بالکل ہی یار جو بھی ہے چلو چلو کھانا تو ملے گا تو ساری بات آپ ہی کر رہی ہوتی ہے. اور آپ میں سے جو لڑکوں کی ماں ہے نا, خاص کر لڑکوں کی ماں, آپ کی اگر آپ دیسی ہیں تو آپ کے لڑکی کے لیے تو کوئی بھی مناسب نہیں ہے, کسی کی ناک بہت لمبی, کسی کے دانت بہت چھوٹے, کسی کا قد بہت چھوٹا, کوئی اتنی کالی, کوئی اتنی گوری کی نظر بھی نہیں آ رہی, کوئی کسی نہ کسی کو کوئی نہ کوئی خرابی ہے, کسی نے چائے بہت جگہ پہ رکھ دی, کسی نے جواب نہیں دیا, کسی نے روٹی بہت چھوٹی بنا دی, کیا روٹی ہے کہ میں ایک ہاتھ میں آگے ملے, یہ کیا بنایا ہے, کسی نے کال بیک نہیں کی, کسی نے فلانے ان کے عقیقہ تھا انہوں نے پہلے ہمیں کال نہیں کی, کسی اور کو کال کی, ہمیں فلانے سے پتہ چلا, دیکھو ذرا یہ بدتمیزی کی حد ہوتی ہے, ہم کچھ ہیں نہیں ان کی نظر میں, اور یہ سب چیزیں اچھا ہوتا ہے. سب سے یہ ہے کہ رشتے آگے بڑھنے کے بجائے تھوڑی سی ایک اسٹیپ بات آگے بڑھتی ہے, 4 اسٹیپ پیچھے جاتی ہے, اور رشتہ ختم, پھر دوسرا ختم, پھر تیسرا ختم, پھر چوتھا ختم, پھر پانچواں ختم, اور لڑکا بےچارہ یار میری ماں کے ہاتھ میں تو راکٹ لانچ چلے گا, جب بھی کسی رشتے پہ جاؤں گا کسی نے پھر وہ باپ سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے, ابو یار ماما جو ہے نا یہ ہمیشہ کوئی نہ کوئی غلطی نکال دے گی, تم اس یہاں شادی نہیں کر رہے ماما, لیکن وہ اچھا نہیں اس بارے میں بات نہیں کرو, اچھا تبھی سے رہو نہیں کریں گے یہاں شادی, تو لڑکا تو اچھا نہیں کرتے, پھر بچہ لگا وہ ڈر ڈر کے باپ کے پاس ابو ماما سے بات کرنے ذرا نہیں, اچھا اچھا تھا یار بیٹا ماں کی بات سنو مجھے بھی اچھا لگتا ہے, okay.
आई थिंक आपसे बात करने का पड़ जाएगा। आपको अपने बेटे से बहुत प्यार है और इस प्यार की वजह से आप उसकी जिंदगी को खराब कर रहे हैं कभी कभार ना। आपको थोड़ा हाथ बोला रखना पड़ता है, थोड़ा तहमुल से काम नहीं। आपको पहला ये एहसास होता है, माँ को यह एहसास होता है कि लड़की आएगी ये जरा अपने ज़्यादा फैलने की कोशिश ना करे, कोई ऐसी लड़की हो जिसको अपनी औकात पता हो, उसको ये याद रहे, वो ये हमेशा याद रखे कि ये हमारा घर है, ये मेरे बेटे का घर है, मेरे घर में आई है वो, उसको इस किस्म की लड़की हो थोड़ा क्या हो छले हो गए ऐसी लड़की हो तो थोड़ा सी भी उसी के ऊपर सिलेरिटी करो तो नहीं नहीं ये लड़की क्योंकि ये मेरे बेटे को चोरी करके ले जाएगी, मुझसे कभी बात नहीं करने देगी, बिल्कुल अलग कर देगी अपने आप को, तो इसलिए वो नौकरानी चाहिए। ओके ऐसी कोई लड़की चाहिए जो बहुत माशाल्लाह बहुत हिम्मत करती है और वो शादी के बाद की बात तो किसी और दफा करेंगे, शादी के बाद टेस्टिंग होती है, जरा कुछ रोटी क्यों बना दो, अच्छा एक रोटी के साथ नहीं चाय भी होगी, अच्छा तो चाय के साथ ये कुछ केक शेक, अच्छा इसमें थोड़ा नमक कम डाल रहा है, सर्दी थोड़ा ज़्यादा डाल रहा है, और उस बेचारे का इम्तिहान है, दो घंटे पर उबरने की कोशिश करें, लेकिन आप बार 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 एक कुछ ही करते कुछ ही करते कुछ ही करते कुछ ही करते, और वो कहती अम्मी जरा आज जरा नहीं कर सकती क्योंकि उसका इम्तिहान है, उसके बारे में कुछ देर अच्छा चलो ठीक है तुम जो करना करो, हाँ हाँ मैं तो कुछ हुई नहीं ठीक है, अच्छा बेटे का बेटे से बात करा तुम्हारी भीड़ यार बहुत बदतमीजी की मेरे, उसने तो जैसे मुझे थप्पड़ मारा नहीं, अभी हाँ आपसे ऐसे बात की उसने, हाँ हाँ लेकिन तुम क्या करोगे, तुम तो उसके तो नौकर लगे हुए हो, तो मैं तो कुछ हुई नहीं तुम्हारे सामने, अब बेटा जाके बीवी से लड़े बीवी गए, मैंने तो कुछ भी नहीं कहा, मैंने बस कहा था मैं इम्तिहान की तैयारी कर रही थी, तो उन्हें गुस्सा आ गया, तुम्हें एक रोटी की बना सकती थी, तो वहाँ घर में ड्रामा शुरू हुई, घर में ड्रामा शुरू हुई, तो उसके बारे में बाद में बात होगी, रिश्ते की बात होगी, रिश्ते से मैं नहीं बात, अच्छा अब रिश्ते के प्रोसेस को ठीक करने के लिए अच्छी मोहब्बत होगी कि अपनी आवाज नहीं आ रही, मूसा अलैहि सलाम की कहानी में दो लोगों की आपस में रिश्ते के बारे में बात हो रही है, बाप की सास ससुर की और शौहर की, होने वाले शौहर की बात लड़की के बाप से हो रही है, इसमें माँ का जिक्र नहीं है, माँ का जिक्र नहीं है, और माँ का जिक्र ना होने की एक वजह है, उसकी एक उम्र है, लड़की का जिक्र है कि नहीं, लड़की का जिक्र है, असल में सारी बात शुरू ही हुई किससे, लड़की से, लड़की ने बात किससे की, बाप से, बाप ने बात किससे की, लड़के से, लड़के से ये भी नहीं कहा कि तुम्हारे माँ बाप कहाँ है, तुम्हारी फैमिली कौन सी है, उसने तो अपनी सारी कहानी सुना दी, लेकिन मेरे पास ना घर है ना जॉब है ना सिटीजनशिप है, मैं इलीगल मिलियन में आया हुआ हूँ, उसने ये पूरी कहानी सुना दी, उन्होंने ना खानदान का बस ये देखा कि देखो गैर मुस्लिम सोसाइटी में अच्छा लड़का ढूंढना ही सबसे बड़ी नेमत है, यहाँ तक तो वाजह हो गया कि ये अच्छा लड़का है और कायम काम के लायक भी है, अमानतदार भी है, शरीफ भी है, तो यार ना सिर्फ ये कि इसकी शादी करानी चाहिए, ये भी कि इसको 8 साल तक का वीजा भी दिलवा देते हैं, आला अंतरानी तमानिया कि तुम मेरी बेटी से शादी कर लो और शर्त ये होगी कि यहाँ पर 8 साल काम करो, अच्छा 8 साल काम करने का मकसद क्या है, 8 साल तक उनको रहने की जगह मिल गई, घर मिल गया, अब मूसा अलैहि सलाम कहाँ रह रहे हैं, ससुर के घर में रह रहे हैं, ससुराल के यहाँ रहने में बेइज्जती होती है नहीं होती हमारे यहाँ, वहाँ उनकी ससुराल से कोई भी मदद दे लो बड़ी बेइज्जती की बात है, और मूसा अलैहि सलाम 8 साल कहाँ रहे हैं, ससुराल के यहाँ रहे हैं, देखो जब माहौल मुख्तलिफ हो ना, माहौल गैर मुस्लिम हो तो फिर इन सब चीज़ों को छोड़ देना पड़ता है, और इन सब चीज़ों में कोई बेइज्जती की बात नहीं होती, ये अल्लाह ताला ने शायद ये सूरत हमारे कॉल के लिए भेजी है, ये जो जो बात इस आयत में आयात की गई है वो बातें उसका बिल्कुल अक्स उसका बिल्कुल उल्टा हमारी सोसाइटी में पाया जाता है, एक ही बात को उल्टा, 8 साल वो अपने ससुराल के यहाँ रहे और खुशी से रहे, और उनका लड़की का बाप मुझे थे उनके बाप मान लो बहुत ही हकीम इंसान, 8 साल की बात क्यों की, यहाँ काम करने के लिए 8 साल तक यहाँ रहेगा,
आठ साल तक हमारा काम हो जाएगा। अगर शादी करके अभी एक या लड़की को पीछे कितनी बेटियां आएंगी, एक बेटी लगी और एक बेटी को अकेले काम पर छोड़ना बहुत मुश्किल बात है। और अगर आठ साल की मोहब्बत और मिल गई तो कम अज कम इन आठ साल में दूसरी बच्ची का भी कहीं ब्याह करा देंगे। हिम्मत की बात है, पूरी फैमिली के बारे में उन्होंने सोच के रास्ता किया। मर्दों में ये सलाहियत है कि वो अपने जज्बात को थोड़ा साइड पे करके आगे की सोच के लिए कुछ बात कर सकते हैं। अगर मर्दों को हमारे नाम मर्दों ने बिल्कुल रिश्ते से अपना ताल्लुक अलग कर दिया है, माँ की बात सुनो जो माँ कहती है वो करो, बस जन्नत माँ के कंधों के तहत। देखिए अंकल, आप अपने बच्चे को थोड़ा मेहनत करें, आपको इस बातचीत में आपको दाखिल होना पड़ेगा। आपकी बात जो मैं आपसे करूँ जाती है वो ये कहना questions already question English. Why have you been sitting for 45 minutes understanding nothing? I told you to leave. Sorry, let me just finish this last point. Stop. No, I can't. Maybe tears in Urdu, don't you? Urdu? Okay, Urdu. Achha, aap hi baat karna. Sorry guys, I know you don't understand. I know, but I gave you fair warning. Fair warning. All right, just 5 more minutes. Yeah, it is for parents. They need to hear this. You'll be thankful that I did this in Urdu, by the way. This is for you. You're welcome. Okay? You are welcome. Those of you who don't understand this, your parents, inshallah, will not put you through the kind of psychological torture other parents have put their kids, hopefully because they take some of this advice. So you're welcome. I'm not sorry for speaking in Urdu. Anyway. Okay. So, आखिरी बात जो मैं आपसे करना चाह रहा हूँ कि हमारे यहाँ लड़के को रिश्ते की बात में सिर्फ यहां तक इन्वॉल्व करते हैं कि लड़की पसंद है कि नहीं, उसके बाद उससे तो बातचीत नहीं होती, उसको छोड़ दो, बड़े बात कर रहे हैं। अब बड़े बात कर रहे हैं बच्चों को, आप मैंने बच्चों को एक दूसरे को पसंद कर लिया है, वो उनसे ये पूछते हैं कि इसका फेवरेट कलर कौन सा है और उसको कौन सी आइसक्रीम पसंद है, बाकी खैर। अब बड़ों की बात बड़ों को रहने, और बड़ों की बात भी आप क्या करते हैं, बस तो बात तो तय हो गई, बस अब डेट तय कर लेते हैं और वो बुकिंग वगैरह करा देते हैं और की फिर क्या है, तो बस अच्छी हो जाएगी शादी इंशाल्लाह। अच्छा कुछ मेहर की बात कर लें, लड़की की साइड कहती है बेटी, शोहर की साइड कहती है कुछ मेहर की बात करें, नहीं अपने घर की बात है, कोई बात नहीं, रहने दें मेहर की बात, कैसी बातें करते हैं आप, क्यों मेहर की बात करें, अपने घर की बात है, ऐसी कोई बात नहीं, जो आप कहें जैसे मर्जी आपकी। अच्छा ठीक है, जैसे मर्जी हमारी। अच्छा आप शादी का दिन आया, निकाह का दिन आया और वो हॉल बुक किया हुआ है, लोग आगे खाना खाने शुरू हो गए, 7 बजे की इन्विटेशन, 11:30 बजे लोग पहुँचने शुरू हो गए, लोग खाना खा रहे हैं और मौलवी साहब भी आ गए और लेडीज ने दुपट्टे भी लेने शुरू कर दिए, नमाज लेने शुरू कर दिए और ये डीजे भी आराम से तिराते कुरान लगा दी उसने, भगड़ा हटा दिया उसने। अच्छा उसके बाद मौलवी साहब बैठे, अच्छा हर के महल कितना है, तो लड़की की फैमिली कहती है 70,000। बड़े बात कर रहे हैं साइड के लेके गए, 70,000 वो तो अभी उसकी नई नई जॉब लगी है, 35,000 उसकी सैलरी है, ना उसकी कोई सेविंग्स है, 70,000 मैं डाल रहे हैं, वो तो बस कहने का होता है। आप देखिए आजकल तो यही रेट है सबकी, उनकी शादी हुई थी उनके यहाँ भी उनका 1,00,000 था, उनके यहाँ 1.5 लाख था, हम तो आपको 50% डिस्काउंट दे सकते हैं। अब सुनो, अब ये बातचीत बैग के बारे में कब हो रही है, निकाह से 5 मिनट लगे, निकाह से 5 मिनट पहले कोने में जाके ये गपशप हो रही है इस बारे में। देखिए जब निकाह की बात हुई, जब शादी की बात हुई कुरान में, जब बेटी के बाप ने मूसा अलैहिस्सलाम से शादी का जिक्र किया तो उसी आयत में उसी जुमले में महर का जिक्र भी कर दिया, महर यह होगा कि तुमने मेरे यहाँ 8 साल काम करना होगा, अगर 10 करना चाहो तो तुम्हारी मर्जी। फौरन महर की बात आ गई और साफ साफ आ गई, साफ साफ, और बात बाप की बाप से हुई या बाप की बेटे से हुई, लड़की के बाप की किससे बात हुई,